Assalamu alaikum. Welcome to Education Go channel. The topic which is taken from the Focus on Comprehension, Unit 13, Emergency Landing. हमें टॉपिक से पता चल रहा है कि इमरजेंसी लैंडिंग है एक प्लेन की कैसे हुई है, कब हुई है, वही इस टॉपिक में और इस बुक में हमें बहुत लेंथी फॉर्म में बताया गया है, जिसको मैंने शॉर्ट फॉर्म में एक समरी बना दिया अकॉर्डिंग टू योर मार्क्स इन एग्जाम्स, which is very helpful and beneficial for your papers. So without any wasting time, let's begin. It is an autobiography by the Martin MS in which he shares his experience about the emergency landing of plane. The writer was in a holiday mood and wanted to go to Spain. The departure of this plane as was Gatwick and arrival in Spain. So जैसे कि आप जानते हैं कि ऑटोबायोग्राफी क्या होती है, जब राइटर अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करता है उसको हम कहते हैं ऑटोबायोग्राफी। तो मार्टिन एमिस ने इस टॉपिक में अपना एक्सपीरियंस इमरजेंसी लैंडिंग ऑफ प्लेन का एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर किया है। तो राइटर जो है वो एक हॉलिडे मूड में है, वो छुट्टियां गुजारने जा रहा है जी स्पेन। वो उसका जो है वो चाह रहा है कि मैं स्पेन में अपनी छुट्टियां गुजारूं। तो जहाँ से वो जा रहा है वो गेटविक है, और अराइवल का मतलब जहाँ पर जा रहा है, जहाँ पर पहुँचना है वो है स्पेन। सो डिपार्चर मतलब जहाँ से जाना, अराइवल जहाँ पर पहुँचना, तो स्पेन। सही है। So as he was a nervous passenger, confident drinker, but he was so serious and not talk to everybody in the plane. जो ये मार्टिन एमिस जो है, ये एक बहुत घबराया हुआ पैसेंजर है। अब घबराया हुआ पैसेंजर क्यों है? क्योंकि ऐसे फोबिया है, फ्लाइंग फोबिया है, राइट। और एक कॉन्फिडेंट ड्रिंकर है, लेकिन क्या है, जैसे कि ये नर्वस पैसेंजर है, उसके साथ ही एक कॉन्फिडेंट ड्रिंकर है। इसको बिल्कुल भी ये ड्रिंक करने से हिचकिचाता नहीं है, ये रिलक्टेंट फील नहीं करता कि जब मर्जी से ड्रिंक मिल जाए ये पी लेता है, इसमें ये बताया गया है। बट ही वॉज सो सीरियस, लेकिन ये एक बहुत सीरियस है और बिल्कुल किसी से बात नहीं कर रहा प्लेन में। The plane was on the way to Spain. Due to technical problems, captain wanted to travel back towards France. अब देखें, इस लाइन का मतलब क्या है कि वो, अच्छा ये जो है ना गेटविक, ये यूके में है गेटविक, और वो आना चाह रहा है स्पेन में, जैसे इस पिक्चर में पता चल रहा है स्पेन आना चाह रहा है। अब वहां पे लिखा हुआ है ड्यू टू टेक्निकल प्रॉब्लम्स कैप्टन वांटेड टू ट्रेवल टुवर्ड्स फ्रांस, मतलब कि वो गेटविक से डिनार्ड पे आ गया है। अब वो डिनार्ड पे आ गया है, लेकिन डिनार्ड से अब वो कह रहा है कैप्टन कि मैं फ्रांस चला जाऊं। फ्रांस क्यों चला जाऊं? क्योंकि ड्यू टू टेक्निकल प्रॉब्लम्स। अब टेक्निकल प्रॉब्लम्स हो तो कैप्टन क्या होता है, वो एयरपोर्ट से अपना कांटेक्ट करते हैं, जहाँ पे उन्हें इजीली लैंडिंग मिल जाए, वहाँ पे वो अपनी लैंडिंग कराते हैं। अब डिनार्ड से वो क्या कह रहा है कि मैं फ्रांस चला जाऊँ, ताकि हम टेक्निकल प्रॉब्लम से ओवरकम हो सकें इजीली। The writer was get frustrated because of 6 hour wait, but captain again announced that plane will be landed in Dinar due to emergency. जो मार्टिन एमिस था वो गुस्से में आ गया और वो कहता है कि अब मैं 6 घंटे अब मैं वहाँ पे फ्रांस में बैठूंगा वेट करने के लिए। और कैप्टन ने फिर क्या किया, दोबारा से अनाउंस किया कि प्लेन जो है वो लैंड होगा डिनार्ड में ही, फ्रांस में नहीं, क्योंकि टेक्निकल प्रॉब्लम्स जो हैं वो ज़्यादा हो गई हैं, तो डिनार्ड में ही हम लैंड करेंगे। The passengers get sad, and one girl who is adjacent to the window gave courage her and gave her whiskey. The landing was so terrifying, like a school of gravity and inertia. जो पैसेंजर्स जो हैं वो घबरा गए हैं, और एक जो लड़की थी उसके एडजेसेंट का मतलब होता है एक साथ, एक लड़की जो है वो उसके साथ बैठी है विंडो सीट पे। उसने उसे करेज किया, उसे हौसला दिया, जो कि बुक में हमारे पास लिखा है फूफू, हौसला देना इसका मतलब होता है, और उसे एक विस्की दी। So the landing was so terrifying, like school of gravity and inertia. जो लैंडिंग थी वो एक बहुत ही खौफनाक थी, जैसे कि एक ग्रेविटी और इनर्शिया की लड़ाई होना। ग्रेविटी का मतलब होता है जब एक चीज, वन बॉडी विच इज अट्रैक्टेड टूवर्ड्स अर्थ, जो कि अट्रैक्ट करती है टूवर्ड्स अर्थ की तरफ से ग्रेविटी कहेंगे, और इनर्शिया जो कि टूवर्ड्स इनर्शिया टूवर्ड्स अर्थ, जो कि अर्थ से पीछे खींचती है, उसे इनर्शिया कहेंगे। तो जैसे कि इस पिक्चर में आप देख सकते हैं कि एक लड़का जो है वो लड़की को करेज दे रहा है, हौसला दे रहा है कि चलो कुछ नहीं होता, हो जाएगी आराम से लाइन। सो इस लाइन का मतलब ये है।
The Martins say, for the first time, I glanced on the bin, a cartoon which gave indication. So Martin कहते हैं मैंने first time benign cartoons की तरफ देखा जो कि इंडिकेशन देते हैं. अच्छा benign cartoons क्या होते हैं? वो स्टिकर्स होते हैं जिसको हम देख के हमें पता चलता है कि हमने क्या इंडिकेशंस जो हैं वो अडॉप्ट करनी है. अक्सर हम रोड्स पे साइंस बने हुए होते हैं, वो स्टिकर्स होते हैं, वो हमें बता रहे होते हैं कि यहाँ पे आपने पार्क करना है, यहाँ पे पार्क आपने नहीं करना, यहाँ से टर्न लेफ्ट लेना है, यहाँ से टर्न राइट. तो उन्हें कहते हैं बिनाइन कार्टून्स. He hunkered down and think about his son and wife. So plane landed like a bomb. People wanted to out as soon as possible. The air crew ejecting their passengers sit and jump through ditches. Like so, there's a formless drama. Passengers crying in the air and running far away from the plane. They were taking risky of shock. He feel outwardly cheerful inside them. So इसका मतलब क्या कि जो मार्टिन एमिस था वो हंकर्ड डाउन हो गया. हंकर डाउन मतलब कि एक परेशानी से अपने नीचे सर झुका देना, जैसे इस पिक्चर में आप देख सकते हैं. तो मार्टिन एमिस भी हंकर डाउन हुए और अपने वाइफ और सन के बारे में सोचने लगे. क्योंकि जब इन इमरजेंसी सिचुएशंस whenever we face difficulties, we think about the nearest persons in our life, the beloved persons जिनसे हमें मोहब्बत होती है, हम उनके बारे में सोचना शुरू होते हैं in a difficult time. सो इमरजेंसी लैंडिंग थी. सो वो कहते हैं कि जो प्लेन जो था वो एक ऐसा लैंड हुआ जैसे कि एक बॉम्ब है, और जो पीपल जो थे वो लोग जो थे वो प्लेन से बाहर जाना चाह रहे थे जल्दी से, कि जैसे हम निकल जाए पहले. जो एक क्रू था वो अपने जो पैसेंजर्स को एजेक्ट करना मतलब कि उससे बाहर निकालना, किसी चीज़ से बाहर निकल जाना इजीली. तो एयर क्रू जो था वो पैसेंजर्स को कह रहा था कि आप डिंचेस के थ्रू इसके ऊपर बैठे और जंप करें. अच्छा डिंचेस क्या होती हैं? डिंचेस वो चीज़ होती हैं जो कि एयरप्लेन के लाइक के साथ इमरजेंसी सिचुएशंस में स्लाइड्स की तरह लगी होती हैं कि अगर इमरजेंसी हो जाए तो आप उसके ऊपर बैठे और नीचे चले जाएं, लाइक ए स्लाइड, राइट. सो उसे हम कहते हैं डिंचेस. सो देयर इज अ फॉर्मलेस ड्रामा क्राइंग. तो जब वो नीचे आ गया तो उसने देखा कि यहाँ पे हर तरफ जो पैसेंजर्स थे वो रो रहे थे, और लोग जो थे वो प्लेन से भाग रहे थे दूर दूर की तरफ. और लोगों ने क्या किया कि जब वो नीचे उतर गए प्लेन से, तो उन्होंने विस्की लेना शुरू कर दी. और वो कहते हैं कि मार्टिन एमिस जो था वो बाहर से खुश था, लेकिन अंदर से वो एक एक डाइंग फील कर रहा था. एक वो ऐसा फील कर रहा था जैसे कि बस मैं खत्म हो गया. After reaching home 1 week, he was getting a weird sensations. Wife suggest it is a delayed shock. जब वो घर पहुंचा तो उसे एक हफ्ता weird sensations होना शुरू हो गए. मतलब कि वो अपने आप को खुद समझ नहीं आ रहा था कि उसे कि मेरे साथ हुआ क्या है. और जो उसकी वाइफ थी वो उसे वाइफ तो कह रही थी कि ये एक डिलेड शॉक है. जो आफ्टर डिलेड शॉक क्या होता है, मतलब कि एक चीज़ से आप गुजरे हैं और उसका आपको जो शॉक है वो बाद में पता चल रहा हो, बाद में फील कर रहे हैं, उसको हम कहते हैं डिलेड शॉक. तो उसकी वाइफ जो है वो कहती है कि डिलेड शॉक है, लेकिन ही थॉट हिज ब्रेन ट्यूमर इज द रीजन. जो मार्टिन एमिस जो थे वो कहते हैं कि ये ब्रेन ट्यूमर की वजह से मुझे हो रहा है, बट इट वाज अ पोस्ट ट्रॉमेटिक सिंड्रोम डिसऑर्डर. लेकिन ये जो था ये एक पोस्ट ट्रॉमेटिक सिंड्रोम डिसऑर्डर था. अब ये PTSD क्या होता है, जब एक सिचुएशन से आप गुजर जाएं और फिर उसका जो शॉक होता है वो आफ्टर होता है, तो उसके बारे में उसे कहते हैं PTSD. So ये थी एक short form में summary which is really helpful for your exams. If you like the summary, so like and subscribe to my channel.